हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल गॉड हेल्थ एंड ब्यूटी। आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही अच्छा एक ऑयल जो कि एक घरेलू तरीका है जिससे आप अपने बेबीज़ को प्रोटेक्ट करते हो आती और जाती हुई सर्दी से। ये ऑयल बहुत ही ईजी है बनाना एंड इट हार्डली टेक्स 5 मिनट्स टू प्रिपेयर। और जो भी इंग्रेडिएंट्स होंगे इस ऑयल को बनाने के लिए वो हम सबके ही किचन में अवेलेबल होंगे। तो पहले मैं इस ऑयल की प्रिपरेशन बताऊंगी कि कैसे इस ऑयल को बनाना चाहिए और उसके बाद मैं बताऊंगी कि कैसे इस ऑयल को बेबीज़ को अप्लाई करना चाहिए, करेक्ट मेथड ऑफ अप्लाइंग दिस ऑयल टू आवर बेबीज़। इसलिए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि ये वीडियो एंड तक देखें और इन केस यू लाइक दिस वीडियो देन गिव इट अ थम्स अप एंड नाउ लेट्स स्टार्ट द प्रिपरेशन। सो फ्रेंड्स, इस ऑयल को बनाने के लिए सबसे पहले मैं लूँगी क्यूमिन सीड्स जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है इस ऑयल का, जिसे बोलते हैं अजवाइन। फेनुग्रीक सीड्स जो कि बोलते हैं मेथी सीड्स। देन कुछ लहसुन के स्लाइसेस लूँगी एंड कोई भी कड़वा तेल, मस्टर्ड ऑयल लूँगी मैं। अब सबसे पहले मैं एक छोटी सी कढ़ाई ले रही हूँ, आप कुछ भी ले सकते हैं, कोई भी पैन ले सकते हैं और उसमें मैं जितना मुझे ऑयल बनाना है उतनी ही क्वांटिटी का ऑयल मैं डाल रही हूँ और मैं इसे वार्म कर लूँगी अच्छे से। जब ये अच्छे से वार्म अप हो जाएगा तो मैं इसकी गैस ऑफ कर दूँगी। फ्रेंड्स, कहा जाता है कि हम लोगों को अपने बेबीज़ को स्टार्टिंग की जो सर्दी है, जो कि सीज़न शुरू होने के पहले एंड एंड की जो सर्दी है, यानी कि सीज़न ख़त्म होने पे जो सर्दी है, उससे हमें अपने बेबीज़ को प्रोटेक्ट करके रखना चाहिए। सो उसी को प्रिवेंट करने के लिए ये मैं ऑयल बता रही हूँ। ये नहीं है कि अगर आपके बेबी को ऑलरेडी सर्दी लगी हुई है तो आप इस ऑयल को लगाएं। दिस इज़ नॉट करेक्ट। आप इसको पहले ही अप्लाई करें अपने बेबी, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें जो मैं इंग्रेडिएंट्स ले रही हूँ वो सारे गरम हैं और वो बेबी की बॉडी को गरम रखने में हेल्प करते हैं। ठीक है, तो अब मेरे जो ये ऑयल है वो काफ़ी वार्म हो चुका है। मैंने ये बर्नर बंद कर दिया है एंड अब मैं इसमें सबसे पहले डालूंगी, क्योंकि मेरा जो ऑयल की क्वांटिटी है उसके अकॉर्डिंग, थोड़ी सी मेथी, देन अजवाइन एंड कुछ स्लाइसेस लहसुन के, गार्लिक के। अच्छे से मैं इसको मिक्स कर दूंगी। ये सारा मुझे हीट करना है बर्नर ऑफ करके। फ्रेंड्स, मेक श्योर कि जो आप जितनी भी इसमें कोई भी सामान डालें वो जलना नहीं चाहिए, बर्न नहीं होना चाहिए, हमें सिर्फ उतना ही वार्म करना है। अब बात करते हैं इस ऑयल को हमें बेबीज़ को अप्लाई कैसे करना है। तो सबसे पहले हम बेबी के चेस्ट पे लगाएंगे अच्छे से और उसके बाद हम बैक में लगाएंगे, देन पैरों के नीचे यानी कि तलवों में और देन पाम्स में लगाएंगे। होपफुली ये मेरा वीडियो आपको यूज़फुल लगा है। In case you like the video, then do share it with other moms as well and hit a bell icon which is on the right hand side so that you'll get the latest update of my videos regularly. And do subscribe my channel God Health and Beauty. Thank you for watching.